तो एवरीवन, तो ये जो खांसी का सिरप आज हम बना रहे हैं ना घर पे, बहुत ही इफेक्टिव है गाइस, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। 10 लौंग यहाँ पर लिए हैं और लगभग 20 काली मिर्चें। इनको ड्राई रोस्ट कर लेंगे 2 मिनट के लिए। तो ये ड्राई रोस्ट हो गया है। यहाँ पर एक कटोरी के ऊपर छन्नी रखेंगे और ये छोटे वाले कद्दूकस में 1 इंच अदरक का टुकड़ा हम कद्दूकस कर लेंगे और इसका जूस निकाल लेंगे इस तरह से दबाकर। तो यहाँ पर जूस जो है वो निकल गया है और ये जो लौंग और काली मिर्चें ठंडी हो गई हैं, इमाम जस्ते में डालकर इनका एकदम बारीक पाउडर बना लेंगे और इसको एयर टाइट कंटेनर में हम रख देंगे। यहाँ पर अदरक के जूस में 2 बड़े चम्मच शहद डाला है मैंने और आधा चम्मच हल्दी, 1 पिंच सेंधा नमक और ये जो पाउडर बनाया था ना, आधा इसमें से हम डाल देंगे। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और कफ सिरप बनकर तैयार है। बहुत इफेक्टिव है। बड़ों के लिए 1 चम्मच, बच्चों के लिए आधा चम्मच। रेमेडी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।